তারপর এক বার গেটটা খুলুন। টেম্পারেচার হয়ে যাবে দাদা, বুঝে যাচ্ছে। দুটো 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 কাটিয়ে বলেছিলাম না, অনেক হাই দেখাচ্ছিল, দুটো কাটা একদম এই হচ্ছে। সব রড লাল হবে, ধীরে ধীরে হবে, সামনের বছর আবার হবে। এটা বন্ধ করো। আমি তাহলে তাহলে কী করবো, দুটো সিরিজ RY সিরিজ করে দেবো, আর একটা প্যারালাল। ভালো লাগলো, ভালো লাগছে। बहुत बुलाया है घूमने को। देखिए कनेक्शन धुआं हो गया तो नहीं निकल रहा, देखिए कैमरा से देख रहा हूँ। सब ओके। बोला गैपिंग ना, धुआं निकल रहा है, हीट लॉस हो रहा है। देखो एखान থেকে হিট লস হচ্ছে, তুমি গ্লাস উল্টা ধোও, গ্লাস উল্টা দাও, এই দেখো এখান থেকে ধোয়া নিয়ে গ্লাস উল্টা দাও, হিট লস হচ্ছে। তো हीट लॉस करने का नहीं है। গ্লাসুল দেবেন ভাই। হ্যাঁ, ওখান থেকেও তো হিট লস হচ্ছে। এখানে সব গ্লাসুল ভরে দিন, গ্লাসুল ভরে দিন, নাহলে হিট उठবে না। ग्लासुल भर दो, ऊपर डाल ना, इसको उठा, उसको डाल उसमें, ग्लासुल डाल ऊपर में। नहीं डाले हम है ना, ला भैया बोट ला। हाथ मत उठा, ग्लास और एक लेयर ग्लास उल्टा। तेल लगा, उसको तेल लगा, सर लास्ट में अपने ही काम कर दिया। हमारे 229 डिग्री কত মিনিটে উঠলো, কত মিনিট লাগলো? 5 মিনিট না, 5 मिनट। हीट लॉस होচ্ছে 252। ये बाहरी टेम्परेचर 252 আছে, এটা हीट लॉस होচ্ছে। यहाँ पे कुछ दे बोर्ड देना यार, बोर्ड दे, हीट लॉस हो रहा है। बोर्ड कहाँ है? चलाई बोर्ड वो भी लेके चला, ग्लास भी नहीं है, वो भी लेके चला गया। ला मेरा वही ना, देखो ठूस ठूस, हीट लॉस हो रहा है मेरा, देख हीट लॉस पक गया। यहाँ जाम करके पकड़ दुआ, हाँ बंद कर इसको, हाँ ठूस दे, ठूस दे, टेम्परेचर लॉस करने वाली बस। छोड़ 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 दे, और ऊपर में ग्लासुल भर। दादा ग्लासुल लाइए, बताऊँ क्या? अरे एक पेटी लाया गया, क्या हो गया तुमको? मार भी चला तुमने हमको। टेम्परेचर देखो तो, अबे टेम्परेचर नहीं बढ़ा, ऊपर से हीट लॉस हो रहा है। तुम वो सिरामिक फाइबर बोर्ड डालो, इतना अब तक हमें 500 उठ जाना चाहिए था ना। वो साइड दिन, वो साइड दिन, आगे वो साइड दिन, जितना क्लास रूम दिए। हाँ तो वो साइड बोर्ड दिन।